अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मेरे ख्वाब और इसकी इस्लामिक ताबीर। आज एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुई हूँ जिसमें आपको बताया जाएगा कि ख्वाब में परिंदे को देखना कैसा है। चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। ख्वाब में परिंदे को देखना। अगर साहिब ख्वाब देखे कि इसके हाथ से परिंदा उड़ गया है तो इसकी दिली मुराद पूरी नहीं होगी और इसके माल के नुकसान होने का खतरा है। इसको चाहिए कि वो सदका ज़रूर दे, और अगर परिंदा इसके हाथ से उड़ के दोबारा इसके हाथ में आया है तो दलील है कि इसकी दिली मुराद पूरी होगी, कामयाबी और कामरानी मिलेगी। नीज मुकद्दर और नसीब के अच्छे होने, दौलत मिलने की अलामत है। उम्मीद करती हूँ अल्लाह तबारक ताला आपका ख्वाब आपके हक में बेहतर करे, और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर कोई सवाल करना हो इस वीडियो के मुतालिक या किसी भी ख्वाब की कोई ताबीर मालूम करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स में कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।